ट्रकों की सजावट का सिलसिला एक कदीम सिलसिले फनो नक्शकारी भी तस्वुर किया जाता है। मुगलियों के दौर से शुरू होने वाला ये सिलसिला फन बरसगीर और खास करके पाको हिंद में बहुत हद तक परवान चढ़ा। ये जो सब काम है ये शुरू हुआ जी बरसगीर से, और मुगली दौर से ये काम शुरू हुआ। उन्होंने अपने घरों में नक्शकारी की शुरू की, महलों वगैरह महलात में, और ये वहाँ से होता हुआ अब ये हमारे इलाके में फ्रंटियर में KPK में और बलूचिस्तान में ये आया, और उन्होंने उसी को अपना एक विरसा बना लिया है। पहले ये लोग नक्शकारी वगैरह अपने घरों में ही किया करते थे, लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता अपने ये गाड़ियों पर करते हैं। लेकिन ये बहुत परवान वाला काम, बहुत ऊंचा काम है, बहुत फेमस को बाद में लोगों ने किया, पेंटरों ने किया, लेकिन उसको वो उजरत अभी नहीं मिलती जो पहले मिला करती थी। काम तो बहुत मुश्किल है, बहुत नफीसकारी से ये लोग करते हैं, लेकिन इनको वो उजरत नहीं मिलती जो उनका हक है। पहले मुगलिया दौर में थोड़ी सी पेंटिंग किया करते थे, लेकिन उनको उजरत उनके मुताबिक मिल जाया करती थी। लेकिन अब ये बेचारे गरीब लोग, पेंटर हमारे दिन रात 4-5 दिनों में एक गाड़ी कंप्लीट करते हैं, तकरीबन छोटी से छोटी गाड़ी 4-5 दिन में कंप्लीट करते हैं, और इनको वो उजरत नहीं मिलती जो उनका अपना हक होता है। पाकिस्तान में ट्रकों के जरिए बड़ी बड़ी कंपनियों के माल की आमदरफ्त को मुमकिन बनाया जाता है, जिस सूरत में ट्रक ड्राइवरों को बहुत दूर दराज के इलाकों का सफर तय करना पड़ता है। मगर ट्रकों पर की गई सजावट और फनो नक्शकारी के बाइस ड्राइवर ना के किसी मजबूरी बल्कि शौक और जोशो जज्बे के साथ इसको चलाता है और जरा भी थकावट महसूस नहीं करता। तो ये हम लोग का शौक है कि अच्छा तरीके से बनाएगा तो शौक के साथ मजदूरी करता है, शौक के साथ चलाता है, शौक के साथ कमाता भी है, जान के ऊपर खर्च करता है। ये हम लोग का ऐसा है कि होटल पे खड़ा होगा एक गाड़ी, फिर इंशाल्लाह ऐसा लोग देखेगा कि ये अच्छा गाड़ी है। कम उजरत में उम्दा और नफीस नक्शकारी करने वाला ये एक गरीब पेंटर न जाने कितने ही मनाजिर और तस्वीर को अपने दिलो दिमाग में समाये रखता है, और मौका मिलने पर अपने फनो महारत को जाहिर करके अपना और अपने बच्चों का पेट पालता है। भाईजान हम काम कर रहे तकरीबन 28-29 साल से, छोटा होके कर रहे, पर दिन ब दिन तब्दीलियां हर काम में आ रहे, लेकिन मुआवजा जो है ना वो कम है। अगर मेहनत को देखे तो मुआवजा कम होता है, लेकिन पेट लगे हुए काम तो करना ही पड़ेगा। जो भी हाथ में कम या ज्यादा बस टाइम गुजरता रहता है। हम भाई डेकोरेशन का काम करते हैं, ऊपर ये फूल मूल ये वगैरह वगैरह हम बनाते हैं जी। गाड़ी तो बनते तकरीबन 15-20 दिन में। मुआवजा तो ज्यादा मिलते हैं, लेकिन कमाई उतना नहीं है जितना पहले कमाई था। आजकल वो कमाई नहीं है। बस खुशी समझो, जब नहीं मिलते और कुछ तो खुशी पड़ना है, खुशी हो या गम हो, काम तो करना ही होगा ना। सड़कों पर चलते ये रंग बिरंगे खूबसूरत ट्रक न सिर्फ लोगों को अपनी तरफ मतवज्जा करते हैं, बल्कि मुगलिया और उसके बाद पठानों की सकाफत की याद को भी ताज़ा करते हैं। मिनटों और सेकंडों में तस्वीर बना लेने वाला ये शख्स बेहद फनो महारत के साथ साथ बहुत सी तस्वीर को भी जहन में समाये रखता है। तस्वीर को बनाने के लिए इसके हाथ में थामे ब्रश से खींची जाने वाली हर एक लकीर इस रंगरेज के फनो महारत के फन की अक्कासी करती है। मगर इतनी फनो महारत के बावजूद इस रंगरेज को बहुत ही कम उजरत मिलती है, जबकि दूसरी तरफ साहिब तौफीक साहिबान के बच्चे यही फनो महारत यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस से सीख कर अपने फनो महारत को बेहद महंगे दामों फरोख्त करते हैं। ट्रकों को न सिर्फ नक्शकारी बल्कि लोहे और पीतल के जेवरात से भी सजाया जाता है। न सिर्फ इतना बल्कि इसके साथ साथ लकड़ी के ताज बनाकर उन पर प्लास्टिक और कागज के स्टिकरों से इनको पुरकशिश बनाया जाता है। इसके अलावा ट्रकों के अगले और पिछले हिस्सों पर लोहे की जंजीरें या पुरकशिश तरह के लोहे की बनी अशिया को लटकाया जाता है, जो कि चलते हुए ट्रक की आवाज को पुरकशिश बनाने में भी मददगार साबित होते हैं। रंगों की रंगोली खेलता ये शख्स ट्रकों को पुरकशिश बनाने की कोशिश में मसरूफ तो है, मगर साथ साथ अपने मकसद में कामयाब होता भी नजर आता है। बड़े सगीर पाको हिंद में ट्रकों पर की जाने वाली फनो महारत
पूरी दुनिया में किसी मिसाल से कम नहीं है और ना ही दुनिया के किसी और खित्ते में इस तरह की कोई और सकाफत मौजूद है। ट्रकों की तैयारी में सबसे पहले ट्रक के हर हिस्से को व्हाइट बेस लगाकर यकसा किया जाता है। उसके बाद मुख्तलिफ रंगों से इसको पुरकशिश बना दिया जाता है। पाकिस्तान में हादसात से बचने के अमल को ज्यादा से ज्यादा मुमकिन बनाने के लिए ट्रकों को रात 11 बजे से कबल हाईवे के अलावा शहर के अंदरूनी रास्तों पर आने नहीं दिया जाता, जिसके बाइस ज्यादातर ट्रक रातों को ही सड़कों पर देखने में आते हैं। और सजावट और पुरकशिश होने के बाइस ये ट्रक खास करके रात में ही जब इन पर रोशनी पड़ती है तो ये खूबसूरती के एक बेहतरीन नमूने से कम नजर नहीं आते। ट्रकों की इस सजावट में नक्शकारी के दौरान अल्लाह और इसके नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नामों को ट्रकों के सामने हिस्से पर नक्श किया जाता है, जो कि हर एक मुसलमान की शान और जीनत को जाहिर करता है। ट्रकों के कारोबार को पाको हिंद में एक हिम्मत और जुर्रत का काम भी समझा जाता है, मगर ट्रकों की सजावट और ये सकाफत इससे वाबस्ता लोगों को इससे दूर जाने नहीं देती।